अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक ठाक। मेरे चैनल का नाम है अदीज़ू। अगर आप इस पर नए हैं या पहली बार मेरे चैनल को लाइक करना, सब करो, दोस्तों के साथ शेयर भी करो। आज मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो लेकर आया हूँ वो है मेरी अपनी ही मुर्गियों की। मैंने आज कुछ ली हैं, कुछ चंद दिन पहले ख़रीदी थी। आज आए आपको उनका शौक़ करवाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि कैसे सेटअप उनके लिए मैंने तैयार किया है। तो ये देखिए, चेक करें, ये धूप पर फिर रही है। उसके अलावा ये देखिए, ये रेडी खड़ी हुई है। उसके ना ये देखे सारे नीचे बैठे हुए हैं। ये देखे गर्मी ज़्यादा होने की वजह से ना ये बिल्कुल आराम के साथ यहाँ पर बैठे रहते हैं। ये चेक करें, बाकी ये खड़े हुए हैं। वो देखे, वो केज बनाया हुआ था लेकिन वो ना टूट गया है। उसकी वजह से ना ये देखे अभी भी ना वो मैंने वहाँ पर पानी, ये देखे माशाल्लाह, ये चेक, वो खड़ी हुई हैं। वो देखें केज के अंदर, ये देखें यहाँ पर ना ये जो है ना जगह ये काफ़ी पुरानी है। ये देखिए, ये खड़ी हुई है। मैं आपको बताता चलूँ कि ना ये जो जगह है ना, ये जैसे कि आपको वाज़ह तौर पर नज़र आ रहा होगा कि ये ना बहुत पुरानी है। ये देखें, इसकी वजह से ना यहाँ पर जो है ना इन्हें खुराक काफ़ी ज़्यादा मिल जाती। जैसे जैसे ये ना मट्टी को ना खोदते हैं, वो देखे वो घर जा रही हैं। वो ये देखे ना घर जा रही। मैं उधर से ना इनको वापस ले आता हूँ। ये देखे घर चलेगी सारी। ये देख लें, ये ना सारी की सारी अभी घर आ गई हैं। ये देखे, इन्हें ना मैं अब वापस ले जा रहा हूँ। ये देख, जहाँ पर ना इन्हें खुला छोड़ा हुआ होता है। चले, ये देखे अभी मैं इनको ना वापस ले कर आया हूँ। ये मैं आपको बताता चलूँ कि ना जो ओवरऑल है ना हमारे पास टोटल वो 17 है। ये देखे, ये खड़ी हुई हैं। ये ओवरऑल जो है ना वो 17 हैं हमारे पास। मैंने ना ये अभी ली हैं, 6 मैंने आज ली हैं। बाकी जो है ना वो मैंने कल परसों ली थी। वो जो पहले की है ना वो बड़ी हैं, आज वाली जो है ना वो छोटी हैं। ये देखें, ये खड़ी हुई हैं, ये पानी दो पी रही, ये छोटी हैं उनसे। ये देखें, ये चेक करें, पानी रखा हुआ है यहाँ पर। पानी का छिड़काव अभी मैं थोड़ी देर में करने लगा हूँ ताकि यहाँ पर इनकी जगह जो है ना वो ठंडी हो जाए और यहाँ पर ना ये आराम के साथ बैठे रहे। उसके बाद ये देखे, ये ना आराम के साथ सारा दिन खुली रहती हैं, अपनी मर्ज़ी से ये दाने वगैरह खाती हैं। मैं दाने भी इन्हें डालता हूँ और भी काफ़ी चीज़ें इन्हें डालता हूँ सारा दिन। ये देखे, ये भी फिर रही हैं, ठीक है ना। ये देखे अभी भी ना बाकी जो है ना वो छाँव में आकर खड़ी होगी, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। उसकी वजह से ना ये छाँव में बार बार आ जाते हैं। अभी मैं उनको बाहर निकाल कर ना आपको वाज़ह तौर पर दिखाता हूँ कि ना ये कितनी है। ये देखें माशाल्लाह, ये चेक करें। अभी फिर वो ना ये ज़्यादातर ना होती इसी जगह में है, इसी के नीचे ही, इसलिए ये ना बार बार उसी में आ जाती। वो देखें, ये देखें अभी ना वो जो लकड़ी पड़ी हुई ना, ये देखें, ये ना आस्ता आस्ता उसमें छुप जाएंगी सारी। ये देखें, जैसे इधर से इन्हें थोड़ा सा भगाएं तो ये ना लकड़ी में छुप जाती हैं। ये देखें, ये 3 हैं जिसमें 2 मुर्गे और 1 मुर्गी है, बाकी ये मुर्गियाँ हैं सारी। ये देखें, ये देखें, ये ना आस्ता आस्ता लकड़ियों में से भी छुप जाएंगी, इसलिए मैं इन्हें ना उधर नहीं ले जाना चाहता। ये देखें, ये भी फिर रही। ये चेक करें, ये आस्ता आस्ता ना आगे की तरफ जा रहे हैं। वो केज के अंदर कुछ खड़ी हुई हैं, वो देखें वो खड़ी हुई। आज जो है ना आज 2 मुर्गे लिए मैंने, बाकी 4 जो है ना वो मुर्गियाँ ली हैं मैंने। आस्ता आस्ता मैं ना ये जो जगह है ना, ये मैं आपको बताता चलिए, ये केज के साथ साथ उस दीवार तक, वो जो आपको नज़र आ रही ना, इस दीवार तक यहाँ पर जगह बनाऊंगा जिसमें पैरट मेरे पास पहले भी हैं। वो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि हमने पैरट पकड़े हैं। 3 पैरट है मेरे पास। उसके बाद बाकी एक सांप पकड़ा था, वो तो हमने ना छोड़ दिया है, क्योंकि घर वालों ने कहा कि ना इससे ख़तरा होता है, ये किसी को काट ना ले, इसलिए वो हमने ना छोड़ दिया सांप। ठीक है, ये मेरे पास हैं मुर्गियां हैं, पैरट है, खरगोश है, तितर हैं। जो बाकी तो मैंने वो आपको सारी चीज़ें दिखाई हुई थी ना जो मेरे पास हैं। ये देखें, ये जो ब्लैक खड़ी ना ये आज ली है। इसके साथ वो ये जो है ये तीनों ये आज ली हैं मैंने तीनों, क्योंकि ये छोटी हैं और मुझे पता है कि ना आज कौन सी ली। ये देखे पानी पी रहे हैं। ये चेक करें, ये देखे, ये भी फिर रही है। ये टोटल 13 है, लेकिन अभी ना मुझे ये थोड़ी नज़र आ रही।
ये बाकी पता नहीं कहाँ इन लकड़ियों में छुप कर बैठ गई होंगी। ये जो लकड़ियाँ पड़ी हुई ना, इनमें ये ना छुप जाते हैं। फिर यहाँ से इन्हें निकालने में ना बहुत मुझे मुश्किलात का सामना करना पड़ता है हर रात, क्योंकि शाम को मैं इन्हें इधर नहीं बंद करता, मैं दूसरी साइड पर जाकर ना वहाँ पर इन्हें बंद करता हूँ। यहाँ पर ना सिर्फ मैं इनको ना दिन के लिए छोड़ता हूँ, क्योंकि ये जगह खुली है, अपनी मर्ज़ी के साथ ये ना फिरती रहती हैं। लेकिन जैसे ही रात होती है ना, फिर मैं इनको ना साथ वाले जो है ना घर उधर लेकर चला जाता हूँ, वहाँ पर मैंने बंद करके रखता हूँ। ठीक है ना। ये देखें, अभी मैं आपको जो पैरट है ना उनका भी शौक करवाता हूँ, वो उनकी तरह मैं आपको ले चलता हूँ। जो पैरट है ना, उन्हें उधर मैंने रखा हुआ पंखे के नीचे, यहाँ पर उन्हें मैं कभी भी नहीं लेकर आया, क्योंकि यहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा है इसलिए। तो चलो ठीक है, अब ना हम पैरट का शौक़ करते हैं, मैं आपको पैरट दिखाता हूँ। उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ना अब मैं आपको जाकर ना पैरट्स का शौक़ करवाऊँगा। तो ये देख लें माशाल्लाह, ये एक नर बैठा है, इसके साथ ये मादा भी बैठी हुई माशाल्लाह। आप चेक कर लें कितने खूबसूरत और कितने प्यारे हैं। ये देखो, ये एक ही नस्ल के हैं। ये देखें माशाल्लाह, उन्होंने किसिंग स्टार्ट कर दी। चेक करें माशाल्लाह इन्हें। ये ना मेरे पास चंद दिन पहले ही पकड़े हैं, क्योंकि इनका पहले ही पैर लगा हुआ था, इसलिए ये ना अभी भी मस्तियाँ वगैरह करते रहते हैं। आपको कोई ये इतने ज़्यादा खास डरते नहीं हैं। ये देखिए, ये डोली जो इनके लिए बनाई गई है ख़ास तौर पर, इन्हीं में इन्हें रखा गया है। ये देखें माशाल्लाह, केज जो इनके ना वो छोटा सा है, क्योंकि अभी मैंने ना जब और ज़्यादा लिए तब मैं इनका केज बड़ा करूँगा। ये अभी ना बिल्कुल अंडों के लिए ना रेडी हो रहे हैं। इंशाल्लाह ये चंद दिन तक ना अंडे भी दे देंगे। ठीक है, इनके साथ एक और है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, जिसको ना वो नर है, उसको भी ना इसी केज के अंदर बंद किया हुआ है। ठीक है ना माशाल्लाह, ये चेक करें, वो ये बैठा हुआ है। ये देखिए, ये चंद दिन पहले पकड़े हैं, इसलिए ये ना डरते हैं, काफ़ी ज़्यादा डरते हैं। ये देखिए, ये बैठा हुआ आराम के साथ। ये कम डरता है, क्योंकि ये नर है, नर कम डरते हैं, जो मादा है ना वो ज़्यादा डरते हैं। पता नहीं उन्हें क्या मसला है, क्यों डरती हैं ज़्यादा। लेकिन ये वाला जो नर है ना, ये बहुत ही कम डरता है। आपको ना मैं इनकी खुराक भी दिखाता हूँ कि इन्हें मैंने आज क्या डाला है। इन्हें मैंने ज्वार का सिट्टा और साथ में बाजरी और साथ में पानी, ये 3 चीज़ें मैंने इन्हें आज डाली बस। नहीं तो ये सेब भी खाते हैं, केले भी खाते हैं, अंगूर भी खाते हैं, ये काफ़ी चीज़ें खाते हैं। ये देखिए, ये ना भी नीचे बैठ गए। ये देखिए, ये डोली है, ये सुराख है डोली का। ये देखिए, ये ना ये दोनों बहुत डरते हैं, डर रहे हैं। ये वाले जो है, ये देखिए, ये देखिए, थोड़ा सा आप इनकी तरफ बढ़ेंगे ना तो ये डर कर उड़ जाएंगे। पता नहीं इन्हें क्या मसला है, क्यों ये इतना ज़्यादा डर रहे हैं। ये देखें, ये चेक करें। ओ ये देखिए, ये डर भी रहे हैं और रास्ता से ना ये देखें मस्तियाँ भी कर लेते हैं ये दोनों। वो देखें नीचे चला गया। उसके बाद ये देखें, ये है इनकी बाजरी, ये साफ पानी डाला गया। और ये सिटी ज्वार की जो मैंने सुबह डाली थी, लेकिन अभी ये बिल्कुल खाली हुई पड़ी। ये देखें, कुछ ये खा लेते हैं, कुछ ये ना नीचे फेंक देते हैं। ये देखें, ये कुछ ना इन्होंने नीचे फेंक दिया। ये देखें, ये स्टिक भी लगाई गई है, जिस पर ना डोली रखी गई, इस पर भी ये बैठ जाते हैं अपनी मर्ज़ी के साथ, ये घूमते फिरते रहते हैं। ये देखें, अभी भी ये देखें, ये जो दोनों है ना, ये ज़्यादातर इकट्ठे रहते हैं। इनका पैर लगा हुआ है, इसलिए ये दोनों ना इकट्ठे ज़्यादातर होते हैं। इनके साथ जो दूसरा है ना, वो इनके साथ बहुत कम मिलता है, जुलता मिलता है, क्योंकि वो इनसे अलग होता है। ठीक है ना। ये चेक करें माशाल्लाह, ये वाला जो है ना, जहाँ पर पहले बैठा था वहीं का वहीं बैठा हुआ है। जो बाकी है ना, उन्होंने अपनी इन 4 मिनट की वीडियो में कम से कम 20 दफ़ा उन्होंने अपनी जगह चेंज कर ली। ये देखें, अभी यहाँ पर आ गए हैं। इनका ये झूला लगाया गया है, एक ही साइड पर, एक ही साइड पर। ये देखें, उसके बाद ये देखें फिर इकट्ठे होकर बैठे हैं। ये देखें, ये ज़्यादातर हो रहते ये इकट्ठे हैं दोनों। ये देखें, इनको और कोई काम ही नहीं, मस्तियाँ करने के अलावा कोई काम नहीं इन दोनों को। ये देखें, सारा दिन इनका काम ही यही है, मस्तियाँ करते रहना,
तंग करते रहना बस, और इनको कोई काम नहीं। ये चेक करें माशाल्लाह। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। बहुत ही जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।